अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ANF में LDC एंड UDC की पोस्ट के लिए टाइपिंग टेस्ट कब होंगे। तो दोस्तों आपने इस वीडियो को एंड तक देखना है। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही मौजूद बेल आइकन दबा दें ताकि मजीद ऐसे वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों पिछली वीडियोस में मैं आपको बता चुका हूं कि ANF का रिजल्ट कब आएगा, मेरिट लिस्ट कब लगेगी और इसके अलावा इस पोस्ट का मेरिट कहां पर रुकेगा या आप ANF का इंटरव्यू कैसे पास कर सकते हैं। ये तमाम तर वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं तो आपने अपने मोबाइल के YouTube ब्राउज़र में आना है और वहां पर सर्च करना है सीक्रेट ट्रिक्स ANF प्लेलिस्ट या ANF सीक्रेट ट्रिक्स प्लेलिस्ट। तो आपने ये सर्च कर लेना है। उसके बाद मेरी ये तमाम वीडियोस आपके सामने आ जाएंगी और फर्स्ट पे आ जाएंगी, तो आपने इनको वॉच कर लेना है। इसके अलावा इन वीडियोस का लिंक मैं आपको इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, तो आप उन्हें देख सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि ANF का टाइपिंग टेस्ट कब होगा LDC एंड UDC की पोस्ट के लिए। तो टाइपिंग टेस्ट के लिए सबसे पहले आपकी तरफ कॉल आएगी या टेक्स्ट मैसेज आएगा। ये टेक्स्ट मैसेज आपको 26 से 28 फरवरी तक आ जाएगा। उसके बाद आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। टाइपिंग टेस्ट 12 मार्च से 25 मार्च तक किसी भी वक्त आपसे लिया जा सकता है। इसके बाद आपसे इंटरव्यू लिया जाएगा। ये बात मैं सिर्फ LDC एंड UDC की कर रहा हूं। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि ANF में जो टाइपिंग टेस्ट होगा LDC एंड UDC का, तो इस टाइपिंग टेस्ट में वो कौन से पैराग्राफ होंगे जो आपसे लिखवाए जाएंगे, आप वो जानना चाहते हैं या आप वो टिप्स जानना चाहते हैं जिनसे आपकी टाइपिंग स्पीड बढ़ जाए, तो आपने इस वीडियो को लाइक करना है। अगर इस वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक आए तो मैं यही समझूंगा कि मैं वो वीडियो जल्द से जल्द बनाऊं जिस पे आपको पता चल जाए, जिस वीडियो से कि आप अपनी टाइपिंग स्पीड कैसे बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। खुदा हाफिज़।